लोग गायब हो जाएंगे जब भी मैं छींक मारूंगी या फिर मैं ब्लिंक करूंगी। वैसे भी मुझे लोग नहीं पसंद है, इसीलिए ब्लिंक, इससे मैं उनसे जल्दी से जल्दी छुटकारा पा सकती हूँ। देखते हैं और कितने लोग बाकी हैं। 10,000। लगता है इस छोटे से शहर में काफी लोग रहते हैं। मुझे जल्दी जल्दी ब्लिंक करना होगा ताकि ये बाकी के 10,000 भी गायब हो जाएं। बहुत जल्दी इस टाउन में मैं सिर्फ अकेले रहूंगी। टिंकी, ये तुम क्या कर रही हो? मम्मी, मैं जल्दी जल्दी ब्लिंक कर रही हूँ ताकि बाकी के लोग भी गायब हो जाएं। अच्छा, वो तुम, मुझे से ये ऑप्शन मिला है। हाँ, लेकिन आप इतनी शॉक क्यों हो रही हैं? प्लीज बेटा, ये बात तुम किसी को मत बताना, मुझे तो डर लग रहा है। मम्मी, आप डरो मत, मैं इस बात का ध्यान रखूंगी कि आप ना गायब हो जाओ। तुम्हें कंट्रोल नहीं कर सकती कि कौन गायब होगा कौन नहीं, क्योंकि रैंडमली कोई भी गायब हो जा रहा है। क्या? हाय बेस्टी। हाय रिया। रिया, मुझे तुमसे एक क्वेश्चन पूछना था। एक दिन में एक इंसान कितने बार ब्लिंक करता है? 20,000 टाइम। ओ, इसका मतलब आज रात तक सारे इंसान गायब हो जाएंगे। लेकिन तुम क्यों पूछ रही हो? नहीं, ऐसे ही। अच्छा, मैं जो बात बताने वाली थी कि क्या ये भी गायब हो गई? मुझे पता चल गया कि जितने लोग भी गायब हो रहे हैं उसके पीछे कौन रिस्पॉन्सिबल है। तुम्हें कैसे पता चला? वो मैटर नहीं करता, हमें जल्दी से उस इंसान को पकड़ना होगा, इससे पहले हम गायब हो जाएं। चलो मेरे साथ।